आप देख सकते कि यहाँ भगवान जाने बादल फट के कि क्या है, मगर जो जीवन है बहुत अस्त व्यस्त है, तो भरोसा नहीं कर सकते इधर का कि क्या हो। मेहंदी तलियां तो ले गई, मैं परौनी बन रह गई, मेहंदी तलियां तो ले गई, मैं परौनी बनी रह गई। चारे पासे चन्ना मशहूर होके हरी